प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सियाचिन से बचाए गए जवान हनुमंत थप्पा से अस्पताल जाकर मुलाकात की है। हम आपको बता दें 6 दिनों तक सियाचिन में बर्फ के नीचे दबे रहने के बावजूद जिंदा रहा हनुमंत थप्पा। आज रेस्क्यू टीम ने उसे खोज निकाला। जिंदगी और मौत के बीच 6 दिनों तक जंग लड़ने के बाद हनुमंत थप्पा जिंदगी पर जीत हासिल करते हुए एक बार फिर वो सेना के लिए प्रेरणा साबित हुआ। दिल्ली लाया गया है। उससे पहले लेह के अस्पताल में उसे भर्ती किया गया, जहां पर उसकी स्थिति गंभीर बनी हुई थी। दिल्ली के आरआर अस्पताल में उसे भर्ती किया गया है, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उससे मिलने पहुंचे हैं। इससे पहले सेना प्रमुख दलबीर सिंह उन्हें देखने अस्पताल पहुंचे थे। तो जवान हनुमंत थप्पा के साथ कई और जवान इस बर्फबारी में बर्फ के नीचे दब गए थे, जिसमें कई की जान भी चली गई, जिसमें एक जवान हनुमंत थप्पा को अब तक जिंदा बाहर निकाल लिया गया है। सेना प्रमुख दलबीर सिंह देखने पहुंचे थे कुछ देर पहले, और अभी जो खबर मिल रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें देखने पहुंचे हैं। हम सब लोग संतुष्ट हो रहे हैं, बहुत खुश हो रही। आपने क्या ये भगवान वो हमने बहुत यही किया। वो उनका अम्मा भी रो रही हैं, हम भी रो रहे हैं, हमारा भाई का बेटा होना उन्होंने, इसीलिए हमने बहुत खुश हुआ है। अभी उसे देखने को हमारे पास खर्चा करने को उतना क्या ये नहीं, इसलिए गवर्नमेंट का क्या थी भी हमने उधर भेज देने को थोड़ा मदद किया तो बहुत अच्छा होता है। जवान की मां ने बताया कि उन्हें सपने में आकर उनके बेटे ने बताया था कि वो लौट आएगा। ನನಗೆ ಮೊಗ್ಗದಾಗ ಬಂದು ನಾನು ವಾಪಸ್ ಬರ್ತೇನೆ ಅಂತ ಕನಸಿನಾಗ ತಿಳ್ಕೊಂಡಂಗಾಗಿತ್ತು ಅದು ನನಗೆ. ಆಗ ನನಗೆ ಕನಸಿನಾಗ ಬಂದು ನಿಂತಿದ್ರಿಗೆ ಹೇಳಿದಾಗ ನಾನು ಮನಸ್ಸು ಗಟ್ಟಿ ಮಾಡೇನಿ ರೀ. ಮನಸ್ಸು ಗಟ್ಟಿ ಮಾಡಿ ವಾಪಸ್ ನನ್ನ ಮಗ ಬರ್ತಾನ, ಎಂದು ಬರ್ತಾನ, ಯಾವಾಗ ಮಾರಿ ನೋಡೇನೆ ಅನ್ನೋದು ಇದು ಒಂದು ದುಃಖದಾಗ ಕುಂತಾನೆ ರೀ.